In the last lecture, I have asked a question about that when a ray is incident on this mirror and reflected by a certain angle, and if we tilted this mirror by an angle theta, then how much this reflected ray will be deviated. So इसका answer क्या है? First draw the normal here. This is angle of incidence. This is angle of reflection, and both are equal as per law of reflection. Angle of incidence and the angle of reflection, they are equal. So the total angle between the incident ray and the reflected ray is 2i. हमने बताया था कि अगर मैं मिरर को एंगल थीटा से टिल्ट करता हूं, बट उससे पहले जब ये मिरर सीधा था तब जो रे इंसिडेंट हो रही थी और जो रे रिफ्लेक्ट हो रही थी, ये इन दोनों के बीच में एंगल कितना था? 2i था. नाउ आई हैव टिल्टेड द मिरर बाय एन एंगल थीटा, सो नॉर्मल इज आल्सो टिल्टेड बाय एन एंगल थीटा. सो द एंगल ऑफ इंसिडेंस बिकम्स आई प्लस थीटा. So your angle of incidence becomes I plus theta. Similarly, the angle of reflection for this surface, this should also be I plus theta. Again, as per law of reflection, angle of reflection is also I plus theta. मतलब क्या है? Simple कि अगर मैंने ये ray जो मैंने mirror को tilt किया, उससे मेरा normal ray भी theta angle थोड़ा shift हो गया, तो मेरा angle of incidence becomes I plus theta, so it becomes I plus theta. Similarly, law of reflection says that angle of incidence is equal to angle of reflection. Therefore, angle of reflection is also I plus theta. So the total angle between the incidence ray and the reflected ray is 2I plus 2 theta. So the new angle between incident ray and reflected ray is 2i plus 2 theta, and earlier it was 2i. So the total deviation is2i plus 2 theta minus 2i, and you can say that deviation is 2 theta. Spherical mirrors. Now we move to the another part, spherical mirrors. Spherical mirror is made, suppose we are having a spherical ball. Suppose we are having a spherical glass ball. We cut this glass ball from one end of the one part of this section. So we got this type of ball. Now we are having two ways of polishing this surface. Either we can polish it from the inside or we can polish it from the outside. If we polish it from the inside, it will be like this. If we polish it from the outside, it will be like this. This type of mirror, when we polish the glass part by and from inside, we call it as a convex mirror. When we polish it from the outside, we call it as a concave mirror. This mirror is also known as diverging mirror. And this mirror is also known as converging mirror because it converges the all rays to a single point. Now we have to understand some of the terms which are used for this case, for the concave mirror, for the convex mirror, means in the case of spherical mirror. The geometrical center of the mirror, the geometrical center of the mirror is known as pole of the mirror. These are the certain terms which we have to understand before proceeding towards the spherical mirrors. So means जो हमारा सेंटर का
जो इस मिरर का ज्योमेट्रिकल सेंटर बन रहा है उसको हम इस अपर्चर का उसको हम पोल ऑफ द मिरर कहते हैं। एंड द लाइन विच इज पासिंग थ्रू नॉर्मली थ्रू दिस पोल ऑफ द मिरर, जो लाइन हमारी एक नॉर्मल से पास हो रही है नॉर्मल तरीके से पोल ऑफ द मिरर से, दिस लाइन इज नोन एज प्रिंसिपल एक्सिस। जो लाइन मेरी परपेंडिकुलरली पोल ऑफ द मिरर से पास हो रही है मिरर के हिसाब से उसको मैं प्रिंसिपल एक्सिस कहता हूं। नाउ देयर इज अ पॉइंट हियर व्हिच इज नोन एज द सेंटर, सेंटर ऑफ व्हाट, सेंटर ऑफ द होल ग्लास बॉल, सेंटर ऑफ द होल ग्लास स्फीयर ऑफ व्हिच दिस मिरर इज अ पार्ट, सेंटर दिस इज नोन एज सेंटर ऑफ कर्वेचर। इस पॉइंट को बोलता हूं मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। मीन्स जैसे मैंने बताया कि ये मिरर मैंने क्या करा था, एक स्फेरिकल ग्लास ले रखा था उससे मैंने ये पार्ट बनाया था, अगर मैं उसी ग्लास को कंप्लीट करता हूं तो उसका जो सेंटर होगा उस ग्लास स्फीयर का उसको मैं सेंटर ऑफ कर्वेचर कहता हूं। एंड द डिस्टेंस ऑफ दिस पोल फ्रॉम द सेंटर ऑफ कर्वेचर, और यू कैन से इट इज द रेडियस ऑफ दैट स्फीयर ऑफ व्हिच दिस मिरर इज अ पार्ट, ये इसी को मैं क्या बोलता हूं रेडियस ऑफ कर्वेचर। मीन्स जिसका जिस स्फीयर से मैंने ये मिरर बनाया है उस स्फीयर को अगर मैं रेडियस निकालूं तो वो मेरा क्या कहलाता है रेडियस ऑफ कर्वेचर। नेक्स्ट अगर मेरे पास कुछ रेज प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आकर इंसिडेंट हो रही है मिरर पर, कहीं से भी रेज प्रिंसिपल एक्सिस से आके इंसिडेंट हो रही है, तो मैं ये कह रहा हूं कि ये रेज सारी की सारी टकराने के बाद एक सिंगल पॉइंट से पास होती है। मीन्स ये कन्वर्जिंग मिरर है, ये सारी रेज को एक सिंगल पॉइंट पर कन्वर्ज करता है एंड उस पॉइंट को मैं बोलता हूं फोकस। तो फोकस इज अ पॉइंट वेयर ऑल द रेज कन्वर्जेस टू इट आफ्टर स्ट्राइकिंग द मिरर। में पढ़ेंगे कि स्फेरिकल मिरर्स के थ्रू जब हम इमेजेस रखते हैं तो उसमें क्या क्या रूल्स फॉलो करेंगे, जब हम उसका इमेज डायग्राम रे डायग्राम बनाएंगे उसकी इमेज फॉर्मेशन के लिए तो हमें क्या क्या रूल फॉलो करने हैं। फर्स्ट मैं कंकेव मिरर के बारे में बता रहा हूं, सपोज दिस इज द कंकेव मिरर, दिस इज द पोल, दिस इज द प्रिंसिपल एक्सिस, देयर आर सर्टेन रूल्स विच वी हैव टू फॉलो। वन इज दिस इज द फोकस, दिस इज सेंटर ऑफ कर्वेचर। वन इज व्हेनेवर अ रे कम्स पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस, जब भी एक रे प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल आएगी इट ऑलवेज रिफ्लेक्ट थ्रू द फोकस, हमेशा रिफ्लेक्ट करके ये फोकस के थ्रू निकलेगी। इफ अ रे पासिस थ्रू द फोकस देन इट ऑलवेज गोज पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस आफ्टर रिफ्लेक्शन, अगर कोई रे पैरेलल आ रही है तो फोकस से पास करेगी रिफ्लेक्शन के बाद, और अगर कोई रे फोकस से होकर के आ रही है तो रिफ्लेक्शन के बाद पैरेलल प्रूव करेगी। अगर कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से आ रही है, अगर कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से आ रही है तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही वापस जाएगी, अगर कोई रे सेंटर ऑफ कर्वेचर से आ रही है तो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही वापस जाएगी। ऐसा इसलिए होता है बिकॉज दिस रे इज टू बी कंसिडर्ड एज नॉर्मल टू द सर्फेस, वी ऑल नो दैट रेडियस इज परपेंडिकुलर टू द टेंजेंट, सो अगर रेडियस पर पॉइंट तो ये एक तरह से रेडियस ही तो है, सो दैट्स व्हाई वी से दैट इट इज एक्टिंग लाइक अ नॉर्मल, और जो रे जैसे आएगी उसी से वापस जाएगी। तो ये तीन मेन रूल रहेंगे जिसको हम फॉलो करेंगे फॉर द केस ऑफ इमेज फॉर्मेशन। सिमिलरली इन द सेकेंड केस ऑफ कन्वेक्स मिरर देयर इज स्लाइट डिफरेंस इन दैट, रूल्स आर सेम बट सिंस द पोजिशन ऑफ फोकस इज चेंज्ड so that's why we say that, so we can consider one of the case here this side is polished, this is the principal axis and focus and center of curvature is on this side but object is placed before the shining surface, so इसलिए object इस तरफ कहीं रहेगा और image और फोकस और ये इधर रहेंगे, रूल वही रहेंगे, अगर रे मेरी पैरेलल टू प्रिंसिपल एक्सिस जा रही है इट शुड रिफ्लेक्ट थ्रू द फोकस बट इट वुड बी रिफ्लेक्टेड इन सच अ वे दैट
it is reflected in the direction of focus. This ray goes here, so this would be reflected back in this same direction. Similarly, if a ray has to be passed through the center of curvature, then it will be reflected back. So these are the rules which are to be followed by when we are going to form the images through these spherical mirrors. तो ये आप यहां तक इसको पढ़िए, नेक्स्ट टाइम मैं दूसरा लेक्चर लेकर के आऊंगा, हाउ डू वी प्ले द डायग्राम्स.